नमस्कार। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों के व्यवसाय मशीनिस्ट ग्राइंडर के विषय सैद्धांतिक की पाठचर्या में अंकित प्रसंग सिलिंड्रिकल ग्राइंडर पर आज मैं आपको प्रशिक्षण प्रदान करूंगा। आइए देखते हैं आज के प्रसंग की मुख्य बिंदु जिनको पढ़कर हम सिलिंड्रिकल ग्राइंडर के बारे में और से जान जाएंगे। सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे सिलिंड्रिकल ग्राइंडर क्या होता है, कहाँ पे इसका यूज किया जाता है, किन जॉबों के लिए इसका यूज किया जाता है। उसके बाद हम पढ़ेंगे सिलिंड्रिकल ग्राइंडर के प्रकार। इसके बाद हम पढ़ेंगे सिलिंड्रिकल ग्राइंडर के पार्ट्स, कौन कौन से पार्टों से मिलकर बने होते हैं, उसके बारे में विस्तृत पूर्वक पढ़ेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे सिलिंड्रिकल ग्राइंडर में उत्पन्न दोष, क्या क्या दोष उत्पन्न होते हैं, उसके क्या कारण हैं और उसके क्या उपाय हैं बचने के लिए, इनके बारे में हम विस्तृत पूर्वक पढ़ेंगे। सबसे पहले देखते हैं सिलिंड्रिकल ग्राइंडर। सिलिंड्रिकल ग्राइंडरों का प्रयोग सिलिंड्रिकल वर्कपीसों के बाहरी सरफेसों को ग्राइंड करने के लिए किया जाता है। सिलिंड्रिकल ग्राइंडर जो होते हैं उनका मेनली प्रयोग किसी भी जॉब की बाहरी सतह को ग्राइंड करने के लिए किया जाता है। कोई भी जॉब हो, जैसे हमारा बेलनाकार जॉब हो, राउंड जॉब हो, उसके बाहरी सतह को ग्राइंड करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। तो फिगर से देखते हैं जो हमारा सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन है, ये इसका निचला वाला जो मेन पार्ट है, बेस है, ये इसके ऊपर मशीन का सारा कंपोनेंट, सारा भार इसी के ऊपर रहता है। बेस ये मेनली कास्ट आयरन का बनाया जाता है। उसके ऊपर हम देखते हैं ये हमारा लोअर टेबल है जो बेस से गाइडवेज लगी होती है उसके ऊपर फिट होता है। उसके ऊपर हमारा अपर टेबल है, ये हमारा अपर टेबल है जिसके ऊपर हमारा टेलीस्टॉक माउंट है। दाईं ओर साइड पे टेलीस्टॉक माउंट है जिसमें हमारा सेंटर होता है। उसके बाईं साइड पे हम देखते हैं टेबल के ऊपर हेडस्टॉक माउंट है जिसमें स्टेप मोटर है। ये हमारा सेंटर है, वर्क सेंटर, जिसके दोनों के हेडस्टॉक और टेलीस्टॉक के दोनों सेंटरों के मध्य जाप को पकड़ा जाता है। ये हमारा जो टेल स्टॉक है वो टेबल पर, वर्क टेबल पर स्लाइड कर सकता है, मूव कर सकता है आगे पीछे। जाप की लंबाई के अनुसार इसको हम मूव करते हैं। जैसे अब हमारा जाप की लंबाई कम है तो हम इसको फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करेंगे और यहीं पे लॉक कर देंगे। अगर जाप की लंबाई अधिक है तो इसको हम बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करेंगे और यहाँ पे लॉक कर देंगे। जैसे हमारी जाप की लंबाई होगी उसी के अनुसार हम टेल स्टॉक को मूव करते हैं। और हमारा हेड स्टॉक जो होता है वो फिक्स होता है, उसके सेंटर को हम वो नहीं छोड़ करते हैं। दोनों के सेंटरों के मध्य में हम वर्कपीस को पकड़ते हैं। उसके साइड में हमारा व्हील हेड माउंट होता है जिसमें हमारा ग्राइंडिंग व्हील माउंट किया जाता है। ग्राइंडिंग व्हील का जो डायरेक्शन है, रोटेशन है, वो हमारा जो वर्क पीस का रोटेशन है वो दूसरे के विपरीत होता है। सिलिंड्रिकल ग्राइंडिंग में जो वर्क पीस के व्यास को 0.0025 mm तक ग्राइंड किया जाता है और इसमें जो N4 तक की अत्यधिक उच्च स्तर की जो फिनिशिंग प्राप्त की जा सकती है और वर्कपीस के व्यास को क्लोज टॉलरेंस में ग्राइंड किया जा सकता है। अब हम पढ़ेंगे सिलिंड्रिकल ग्राइंडर के प्रकार। तो सिलिंड्रिकल ग्राइंडर, इसमें प्लेन सेंटर टाइप सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन, दूसरा हमारा जो है यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन। दो टाइप के होते हैं, पहला हमारा प्लेन सेंटर टाइप सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन है, दूसरा हमारा है यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन। तो हम सबसे पहले पहले टाइप पढ़ते हैं। जो हमारा पहला टाइप है इन सेंटर टाइप सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन, इसका अधिकतर प्रयोग प्लेन स्टेप्ड या टेपर एक्सटर्नल सिलिंड्रिकल सरफेसों को बनाने के लिए किया जाता है। मतलब कोई प्लेन सरफेस को ग्राइंड करने के लिए, स्टेप सरफेस या टेपर, मतलब टेपर हो उसके एक्सटर्नल सिलिंड्रिकल सरफेसों को बनाने के लिए, बाहरी सतह को बनाने के लिए हम प्लेन सेंटर टाइप सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन का प्रयोग कर सकते हैं। अब इसके पार्ट्स के बारे में हम पढ़ते हैं। पहला जो मेन पार्ट है वो हमारा बेस है या मुख्य पार्ट है जो हैवी होता है और मशीन को मजबूती प्रदान करता है।
मशीन को मजबूती प्रदान करता है। मेन जो हमारा पार्ट है मशीन का बेस है, जिसके ऊपर सारा भार जो होता है मशीन का बेस के ऊपर होता है, या जो इसमें कंपन होता है उसको सहन करता है। ये कास्ट आयरन का बना होता है। व्हील हेड, व्हील हेड क्या होता है? इसे क्रॉस स्लाइड पर माउंट किया जाता है जो लंबवत मूव करता है। व्हील हेड में हमारा ग्राइंडिंग व्हील माउंट होता है जो क्रॉस स्लाइड मूव करता है और जॉब के लंबवत मूव करता है। टेबल, इसे बेडवेज पर माउंट किया जाता है जो कि व्हील के पीछे रेसिप्रोकेट करता है, मतलब कि आगे पीछे ये हमारा जो टेबल होता है वो मूव करता है। हेड स्टॉक, ये हमारा क्या होता है? टेबल के बाईं ओर माउंट किया जाता है। टेबल के बाईं ओर माउंट किया जाता है, ये फिक्स रहता है, जिसमें वर्क पीस को चलाने के लिए एक मोटर लगी होती है या एक सेंटर के द्वारा वर्क पीस को आश्रय देता है। हेड स्टॉक क्या होता है? जो हमारा टेबल होता है उसके बाईं तरफ लगा होता है, ये फिक्स होता है और उसमें मोटर लगा होता है जिसके द्वारा हमारा सेंटर के एक सेंटर लगा होता है, वो मूव करता रहता है और उसी वर्कपीस को आश्रय करता है, मतलब कि उस वर्कपीस को उसी में होल्ड कर या पकड़ा जाता है। फुट स्टॉक या हमारा टेल स्टॉक, जो टेबल के दाएं सिरे पर माउंट किया जाता है, जिसे टेबल के साथ साथ विभिन्न लंबाई वाले वर्कपीस को पकड़ने के लिए किसी भी स्थान पर मूव या लॉक कर सकते हैं। मतलब कि जो हमारा टेबल होता है उसके दाईं साइड पर हमारा टेल स्टॉक होता है और इसको हम मूव कर सकते हैं। जाप की लंबाई के जितनी होगी उसके अनुसार हम टेल स्टॉक को आगे पीछे कर सकते हैं और वर्कपीस को पकड़ सकते हैं। जहाँ पे जैसे हमारी जॉब की लंबाई बड़ी है तो उसको हम बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करके उसको जाके पकड़ के वहीं पे लॉक कर देते हैं। ये हमारा फिगर है प्लेन सेंटर टाइप सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन का। आइए देखते हैं। ये हमारा जो है बेस है जो मेन पार्ट है, मुख्य पार्ट है, कास्ट आयरन का बना होता है। सारा मशीन का भार हमारा बेस पे होता है। इसके ऊपर हम देखते हैं ये हमारा दो टेबल है, एक लोअर टेबल और इसके ऊपर ये अपर टेबल है, जो जिसके दाएं सिरे पर हमारा हेड स्टॉक है और उसके बाएं सिरे पर ऊपरी वाले टेबल पर हमारा क्या है? टेल स्टॉक है। ये हमारा टेल स्टॉक है। दोनों सेंटरों के मध्य में क्या जॉब को पकड़ा गया है, ये हमारा जॉब है वर्क। और ये हमारा ग्राइंडिंग व्हील है, ये हमारा व्हील हेड है जिसमें ग्राइंडिंग व्हील माउंट किया गया है। ग्राइंडिंग व्हील का जो रोटेशन होता है और जो हमारा जाप का वर्कपीस का रोटेशन होता है वो दोनों एक दूसरे से अपोजिट होते हैं, विपरीत होते हैं। ये दूसरे फिगर से हम देखते हैं। रोटेशन ए जो हमारा है, रोटेशन ऑफ ग्राइंडिंग व्हील, ए कहाँ पे है? ए रोटेशन ऑफ ग्राइंडिंग व्हील, ये हमारा जो है रोटेशन ऑफ ग्राइंडिंग व्हील का रोटेशन इस तरह से होगा, ऐसे ऐसे ग्राइंडिंग व्हील रोटेट करेगी। बी क्या है? वर्क टेबल रोटेशन, हमारा जो टेबल है ये बी इस डायरेक्शन में मूव करेगा। ये हमारा बी वर्क टेबल रोटेशन। सी जो है रेसिप्रोकेशन ऑफ वर्क टेबल, ये हमारा सी है, इस डायरेक्शन में टेबल रेसिप्रोकेट करेगा, हाँ, इस डायरेक्शन में मूव करेगा। डी है इन फीड, हम फीड दे रहे हैं, जो ये है डी इन फीड, हमारा जो व्हील हेड है उसको हम क्रॉस मूव करते हैं फीड देने के लिए इस डायरेक्शन में। तो इसमें क्या होता है? प्लेन सेंटर में ये दोनों जाब को जो होता है दोनों सेंटरों के मध्य पकड़ा जाता है और व्हील हेड के द्वारा हम उसको इनफीड देते हैं और ग्राइंडिंग व्हील हमारा मूव करता है और जाब को ग्राइंड करता है। अब पढ़ेंगे प्लेन सिलिंड्रिकल सरफेस की ग्राइंडिंग करने की विधि। सबसे पहले हम क्या करेंगे? जाब को सेंटर के बीच अच्छी तरह से पकड़ेंगे, दोनों सेंटरों के बीच जाब को अच्छी तरह से होल्ड करेंगे, अच्छी तरह से पकड़ेंगे। फिर ट्रायल कट लगाएंगे, ट्रायल कट लगाएंगे और त्रुटि को ठीक करने के लिए आउटसाइड माइक्रोमीटर का प्रयोग करेंगे। ट्रायल कट लगाने के बाद ये कोई त्रुटि आती है तो उसे आउटसाइड माइक्रोमीटर से हम प्रयोग करके उसको ठीक करेंगे। फिर क्या करेंगे? ठीक करने के बाद फाइन फिनिश के लिए व्हील को ड्रेस करेंगे,
फाइन फिनिश करने के लिए व्हील को हम ड्रेस करेंगे, फिर जॉब को फिनिश करेंगे और कार्य को समाप्ति के बाद वर्कपीस को निकालेंगे और मशीन को बंद कर देंगे। कार्य खत्म होने जाने के बाद जॉब को निकाल लेंगे और मशीन को बंद कर देंगे। ये हमारा हो गया ग्राइंडिंग करने की विधि। अब हम पढ़ते हैं दूसरा टाइप जो है हमारा यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन। ये हमारा जो यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडिंग मशीन है वो प्लेन सिलिंड्रिकल ग्राइंडिंग मशीन के समान होता है। बस मेन डिफरेंस क्या होता है, यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर में मशीन में हेड स्टॉक, व्हील हेड और टेबल को स्विवेल किया जा सकता है, जबकि उसमें प्लेन में क्या था, सिर्फ टेबल को हल्का 10 डिग्री पर स्विवेल किया जा सकता था, ना कि व्हील हेड और हेड स्टॉक को। इसमें क्या है, हेड स्टॉक, व्हील हेड, टेबल सभी को स्विवेल किया जा सकता है। फिगर से देखते हैं हम, ये हमारा ए स्विवेलिंग हेड, व्हील हेड, एक कहाँ पे है, ये हमारा ए है। ये जो हमारा हेड है इसको स्विवेल किया जा सकता है इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में, इसको हम घुमा सकते हैं, इसको हम मोड़ सकते हैं। तो व्हील हेड को, बी क्या है हमारा, स्विवेल व्हील हेड स्लाइड, बी जो इस डायरेक्शन में हम इसको व्हील हेड को भी स्विवेल कर सकते हैं। जरूरत के अनुसार जिस तरह हमें जाप बनाना है उसके अनुसार हम व्हील हेड को इस तरह भी स्लाइड कर सकते हैं, इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में। सी हमारा है स्विलिंग हेड स्टॉक, जो सी है इसको हेड स्टॉक को भी हम स्विवेल कर सकते हैं, इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में स्विवेल कर सकते हैं। डी है रोटेशन ऑफ ग्राइंडिंग व्हील, इस तरह से हमारा जो ग्राइंडिंग व्हील है इस डायरेक्शन में रोटेट करेगी। ये है डी, रोटेशन ऑफ ग्राइंडिंग व्हील। तो प्लेन से क्या डिफरेंस है, इसमें हेड स्टॉक, व्हील हेड और टेबल को स्विवेल किया जा सकता है। ये हमारा यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन है। सबसे पहला पार्ट जो हमारा बेस है कास्ट आयरन का बना होता है, सारा मशीन का भार इसी के ऊपर होता है। उसके बाद हम देखते हैं इसमें दो व्हील लगा हुआ है, एक हमारा टेबल ट्रांसवर्स ट्रांसवर्स हैंड व्हील और ये क्रॉस फीड। ये हमारा टेबल को क्रॉस फीड मूवमेंट करने के लिए और टेबल को ट्रांसवर्स हैंड व्हील, ये हाथ के द्वारा हम इसको टेबल को मोशन देने के लिए ये दोनों व्हील लगा हुआ है। ये हमारा टेपर टेबल है और ये स्लाइडिंग टेबल है, दो टेबल लगे होते हैं, एक लोअर टेबल और एक अपर टेबल। तो इसमें ये स्लाइडिंग टेबल है और ये हमारा जो है टेपर टेबल, इसके ऊपर हमारा क्या है, हेड स्टॉक जो है माउंट किया गया है और ये हमारा दाईं साइड पे टेल स्टॉक है, दोनों के बीच में जाब को पकड़ा गया है यहाँ पे। और ये मोटर लगा हुआ है जिसके द्वारा ये हमारा सेंटर होता है हेड का, मूव करता है। और ये हमारा वर्टिकल फीड हैंड व्हील है जिसके द्वारा हम हेड को व्हील हेड को वर्टिकल फीड देते हैं। और इसी में हमारा व्हील हेड में ही ये हमारा ग्राइंडिंग व्हील माउंट किया हुआ है, इसके फेस के द्वारा ही जो जिस जॉब की ग्राइंडिंग करनी है इसके व्हील के फेस के द्वारा ग्राइंडिंग किया जाता है। ये टेल स्टॉक है, इसको भी हम आसानी से जॉब की लंबाई के अनुसार फिट कर सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन के उपयोग, क्या क्या उपयोग होते हैं। सबसे पहला हम देखते हैं सिलिंड्रिकल ट्रांसवर्स ग्राइंडिंग। अगर हमें सिलिंड्रिकल ट्रांसवर्स ग्राइंडिंग करना हो तो हम यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन से आसानी से कर सकते हैं। फिगर में देखा है सिलिंड्रिकल ट्रांसवर्स ग्राइंडिंग मशीन। दूसरा हम फार्म ग्राइंडिंग विद टेबल ट्रांसवर्स, मतलब कि अगर हमें फॉर्म ग्राइंडिंग करना हो, कोई विशेष आकृति बनाना हो, जैसे थ्रेड, गियर, टीथ ग्राइंडिंग करना हो या किसी शाफ्ट का आउटर एक्सटर्नल ग्राइंडिंग करना हो तो हम फॉर्म ग्राइंडिंग के थ्रू कर सकते हैं। यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन से हम फॉर्म ग्राइंडिंग कर सकते हैं आसानी से। अगर हमें प्लंज सिलिंड्रिकल ग्राइंडिंग करना हो तो भी हम यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन का उपयोग करके आसानी से कर सकते हैं। टेपर ग्राइंडिंग बाय टिल्टिंग द टेबल, क्योंकि यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर में हम व्हील हेड को, व्हील हेड, हेड स्टॉक को और टेबल को भी टिल्ट कर सकते हैं, मतलब स्विवेल कर सकते हैं। उसके द्वारा हम टेपर ग्राइंडिंग भी आसानी से कर सकते हैं। टेपर प्लंज ग्राइंडिंग बाय टिल्टिंग द व्हील हेड,
फ्लंज टेपर प्लंज ग्राइंडिंग भी हम यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडिंग मशीन का उपयोग करके कर सकते हैं। सरफेस ग्राइंडिंग बाय स्वेलिंग द वर्क हेड को 90 डिग्री पे स्वेल करके भी हम सरफेस ग्राइंडिंग आसानी से कर सकते हैं। फेस ग्राइंडिंग भी हम यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडिंग मशीन का प्रयोग करके भी आसानी से कर सकते हैं। ये हमारा हो गया उपयोग। ये सारे उपयोग हम यूनिवर्सल सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन करके का प्रयोग करके कर सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं वर्क स्पीड, फीड और कट की गहराई। वर्क स्पीड क्या होता है देखते हैं। ग्राइंडर व्हील की सतह के एक निश्चित बिंदु पर से कार या जाब प्रति मिनट में जितना आगे पीछे चलती है या घूमती है उसे कार की गति कहते हैं। मतलब ये है कि ग्राइंडर ग्राइंडर जो हमारा होता है व्हील की सतह के एक निश्चित बिंदु पर कार मतलब कि जो हमारा जाब होता है प्रति मिनट में जितना आगे पीछे चलता है या घूमता है उसे कार्य को गति कहते हैं। सिलिंड्रिकल ग्राइंडर में कार्य का आरपीएम रोट पर मिनट जो n इक्वल टू वी इंटू 1000 अपॉन पाई इंटू डी। जो यहाँ पे v क्या है सरफेस स्पीड जो हमारा इसकी यूनिट है मीटर पर मिनट और d डायमीटर ऑफ जॉब मतलब कि जॉब का व्यास है जो एमएम में होता है। तो अगर हमें किसी भी जॉब का आरपीएम सिलिंड्रिकल ग्राइंडर में किसी भी जॉब का कार्य का आरपीएम निकालना हो तो n इक्वल टू वी इंटू 1000 अपॉन पाई इंटू डी के द्वारा निकाल सकते हैं। हमें जैसे v दिया हुआ है और d अगर दिया रहेगा तो n आसानी से निकल सकता है। अगर हमें सरफेस स्पीड निकालनी है तो v आसानी से v निकल सकता है। किसी भी जॉब का अगर हमें डायमीटर निकालना है डायमीटर ऑफ जॉब तब भी हमें अगर n और v दिया है तब भी हम d निकाल सकते हैं। फीड क्या है ग्राइंडिंग में फीड कार की सतह पर प्रति स्ट्रोक व्हील की मूवमेंट होती है। मतलब कि कार की सतह पर प्रति स्ट्रोक व्हील का जो मूवमेंट होता है उसी को हम कहते हैं फीड। ये किन किन चीजों पे डिपेंड करती है ये हमारा जो फीड होता है व्हील की चौड़ाई पे कार की गति पे और आवश्यक फिनिश पे। इन तीनों पे हमारा फीड जो होता है डिपेंड करता है। व्हील की चौड़ाई कार की गति और आवश्यक फिनिश पर डिपेंड करता है। अब देखते हैं कट की गहराई डेप्थ ऑफ कट। ग्राइंडिंग व्हील द्वारा एक कट में जितनी गहराई तक धातु हटाई जाती है उसे हम कट की गहराई कहते हैं। मतलब कि ग्राइंडिंग व्हील द्वारा एक कट में जितनी गहराई तक धातु हटाई जाती है या काटी जाती है उसे हम कहते हैं कट की गहराई। इसकी यूनिट जो है एमएम मिलीमीटर में होती है। अब हम पढ़ते हैं कटिंग फ्लूइड। कटिंग क्रियाओं में कटिंग फ्लूइड का प्रयोग अति महत्वपूर्ण होता है। कटिंग फ्लूइड को उचित मात्रा में प्रयोग करना चाहिए और जहां पर हमारा ग्राइंडिंग व्हील और जॉब टच कर रहा हो कटिंग फ्लूइड का प्रेशर वहीं पे गिरना चाहिए। आइए देखते हैं लाभ। ग्राइंडिंग व्हील के फेस को साफ सुथरा रखता है। कैसे साफ सुथरा रखता है जब हम कटिंग फ्लूइड का प्रयोग करेंगे तो उसके कटिंग फ्लूइड के बहाव से जो होता है वहां पे जो डस्ट और वो चिप्स होते हैं वो बह जाते हैं। इसलिए ग्राइंडिंग व्हील का फेस साफ सुथरा रहता है। या उत्पन्न हीट को कम करता है। मतलब कि जो एक्सेसिव हीट जनरेट होते हैं जब हमारा ग्राइंडिंग होता है जाब और ग्राइंडिंग व्हील टच करते हैं उसके द्वारा जो हीट होता है जनरेट होता है उसको हमारा कटिंग फ्लूइड जो होता है उसको कम करता है। या मेटल चिप्स तथा डिस्चार्ज एब्रेसिव ग्रेनों को हटाता है। ग्राइंडिंग जब हम करते हैं तो उसमें चिप्स जनरेट निकलते हैं और डिस्चार्ज एब्रेसिव मतलब कि ग्राइंडिंग व्हील से जो एब्रेसिव के कण होते हैं वो निकलते हैं उसको हटाता है जिससे हमारी सरफेस फिनिश अच्छी होती है। ग्राइंडिंग कटिंग फ्लूइड के प्रयोग से वर्कपीस की सरफेस फिनिश अच्छी आती है क्योंकि ये सरफेस को साफ कर देता है जिससे कि सरफेस फिनिश अच्छी आती है और हीट को जनरेट नहीं करने देता है। या पार्टों में लुब्रिकेंट का भी कार्य करता है जिससे जंग नहीं लगता है। इसके प्रयोग से आसपास ग्राइंडिंग डस्ट नहीं उड़ती है। कटिंग फ्लूइड के प्रयोग करने से भी डस्ट नहीं उड़ती है।
अब हम पढ़ते हैं कटिंग फ्लूइड का प्रयोग करते समय सावधानियां। कूलेंट को हमेशा साफ रखना चाहिए। कूलेंट टैंक को भी नियमित अंतराल के पश्चात साफ करते रहना चाहिए। कूलेंट को हमेशा साफ रखना चाहिए। यदि हमारा कूलेंट साफ नहीं है तो क्या होगा, उसके साथ चिप्स के कण भी आएंगे, जिससे जो हमारा सरफेस है वो खराब होगा, उसमें स्क्रैच आएंगे, मतलब कि सरफेस फिनिश अच्छी नहीं आएगी। इसलिए कूलेंट को हमेशा और कूलेंट टैंक को भी निश्चित अंतराल पे साफ करते रहना चाहिए। सालोबिल ऑयल में हमेशा शुद्ध जल मिलाना चाहिए। जो हमारा सालोबिल ऑयल होता है हमेशा उसमें शुद्ध जल मिलाना चाहिए। जल को ऑयल में उचित अनुपात में मिलाना चाहिए। जो हमारा जल होता है को ऑयल में उचित अनुपात में मिलाना चाहिए, ना कि ऑयल में जल को मिलाना चाहिए। जो हमारा अनुपात है 1:40 और या 1:50 होता है। कटिंग फ्लूइड में अन्य ऑयल नहीं मिलाना चाहिए, नहीं तो हमारा कटिंग फ्लूइड खराब हो सकता है। उचित स्प्लैश गार्ड का प्रयोग करना चाहिए ताकि ऑपरेटर पर छींटे ना पड़े। कटिंग फ्लूइड के जो छींटे होती है ऑपरेटर पर ना पड़े, इसके लिए हमें उचित स्प्लैश गार्ड का प्रयोग करना चाहिए। कूलेंट को नियमित अंतराल पे बदलते रहना चाहिए, नहीं तो बदबू आने पर स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। कूलेंट जो होता है ज्यादा दिन हो जाने पर उसमें बदबू आने लगता है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। इसलिए कूलेंट को हमेशा निश्चित अंतराल पे बदल देना चाहिए, जिससे कि उसमें बदबू ना आ पाए और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक ना हो पाए। सिलिंड्रिकल ग्राइंडर में दोष, कारण और उन्हें दूर करने का उपाय। अब हम पढ़ते हैं। दोष जो है हमारा जला हुआ कार, मतलब कि जो हमारा जो वर्कपीस है वो जला हुआ है, एकदम हीटेड है, लाल है। क्या कारण हो सकते हैं? कट अत्यधिक भारी है और ग्राइंडिंग व्हील जो है हार्ड है। अगर ग्राइंडिंग व्हील हार्ड होगा और कट भारी होगा, ज्यादा कट होगा, तो हमारा कार जो होगा जला हुआ होगा। इसके क्या उपाय हो सकते हैं? कट की गहराई को कम करेंगे और नर्म व्हील का प्रयोग करेंगे। इन दोषों को दूर करने के लिए हम कट की गहराई को कम कर देंगे, डेप्थ ऑफ कट को कम कर देंगे और सॉफ्ट व्हील का प्रयोग करेंगे, जिससे कि हमें जला हुआ कार ना मिले। दोस्त दूसरा है चैटर के निशान। चैटरिंग के निशान आ जाते हैं। क्यों आता है? कार पतला होने के कारण मशीन में कंपन करता है। कार जब हम हमारा जो जॉब है पतला होगा और मशीन में सही से बंधा नहीं होगा तो कंपन करेगा, जिसके कारण चैटरिंग के निशान आ सकते हैं। व्हील का बैलेंस ना होना, अगर हमारा व्हील जो है बैलेंस नहीं होगा तब भी चैटरिंग के निशान आएंगे। मशीन के लिए कट की गहराई अधिक होना, अगर कट की गहराई अधिक होगा तो भी चैटर के निशान आएंगे। इसको कैसे दूर करेंगे? रेस्ट का प्रयोग कर कंपन को दूर करेंगे। रेस्ट एक होल्डिंग डिवाइस है जिसका प्रयोग करके कंपन को दूर करेंगे और व्हील को बैलेंस करेंगे, जिसके कारण चैटरिंग के निशान ना आए। मशीन के लिए कट की गहराई को कम करेंगे, कट की गहराई को कम करेंगे, जिसके कारण चैटर के निशान नहीं आएंगे। इन सब का उपयोग करके हम चैटर के निशान को दूर कर सकते हैं। खराब सरफेस फिनिश। खराब सरफेस फिनिश क्यों आएगी? व्हील का सही ड्रेस ना होना, गंदा कूलेंट का प्रयोग करना, व्हील की स्पीड अधिक होना। अगर हमारा व्हील सही से ड्रेस ना होगा तो सरफेस फिनिश हमेशा ही खराब रहती है। इसलिए हम व्हील को सही से ड्रेस करेंगे। गंदा कूलेंट का प्रयोग, कूलेंट अगर हमारा गंदा होगा उसके साथ चिप्स आएंगे तो व्हील क्या होगा, जो सरफेस होगी वो खराब होगा, उस पर स्क्रैच आ जाएंगे। व्हील की स्पीड अधिक होगी तब भी हमारा सरफेस फिनिश सही नहीं होगा। तो उपाय क्या है? व्हील को सही से ड्रेस करेंगे, साफ कूलेंट का यूज करेंगे और व्हील की स्पीड को नॉर्मल रखेंगे। व्हील का जल्दी घिसना। व्हील हमारा जल्दी जल्दी घिस जाता है, क्या कारण हो सकता है? अधिक नर्म ग्रेड का व्हील का प्रयोग करना या स्वीकृत स्पीड से कम होना। हमारा जो स्पीड होती है वो स्वीकृत स्पीड से धीरे धीरे व्हील की स्पीड है, या ग्रेड जो है हमारा व्हील है नर्म ग्रेड या सॉफ्ट ग्रेड का व्हील का प्रयोग करना। इन कारणों से व्हील का जल्दी जल्दी घिस जाता है। तो क्या करेंगे? हार्ड व्हील का प्रयोग करेंगे। हार्ड व्हील का प्रयोग करेंगे और स्वीकृत स्पीड पे, एवरेज स्पीड पे हम व्हील को चलाएंगे, जिसके कारण व्हील जल्दी जल्दी नहीं घिसेगा। अब प्रशिक्षण का सारांश।
सिलिंड्रिकल ग्राइंडर का प्रयोग सिलिंड्रिकल वर्कपीसों की बाहरी सर्फेसों को ग्राइंड करने के लिए किया जाता है। दूसरा हमने आज इस टॉपिक में पढ़ा, इसका अधिकतर प्रयोग प्लेन, स्टेप्ड या टेपर एक्सटर्नल सिलिंड्रिकल सरफेसों को बनाने के लिए किया जाता है। जो हमारा प्लेन टाइप के सिलिंड्रिकल ग्राइंडर मशीन होता है, उसका मेनली अधिक प्रयोग प्लेन सरफेस या स्टेप्ड या टेपर एक्सटर्नल सिलिंड्रिकल सरफेसों को बनाने के लिए, मतलब कि बाहरी सतह को, बेलनाकार सतह को ग्राइंड करने के लिए इसका प्रयोग मेनली ज्यादातर किया जाता है। इससे जो हमारा सिलिंड्रिकल ग्राइंडर होते हैं, उससे सिलिंड्रिकल ग्राइंडर से बहुत ही उच्च स्तर की सरफेस फिनिश और एक्यूरेट साइज में जाब बनते हैं। बहुत अच्छी सरफेस फिनिश होती है और एक्यूरेट साइज में जाब बनते हैं। प्रयुक्त संदर्भ, जो संदर्भ इस टॉपिक में प्रशिक्षण में लिए गए हैं वो गूगल सर्च इंजन से लिए गए हैं, भारत स्किल डॉट गवर्नमेंट डॉट इन से लिए गए हैं, और मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जेपी कौशिक की एक बुक आती है उसमें से लिया गया है। आप अधिक जानकारी के लिए गूगल सर्च इंजन और इस बुक से देख सकते हैं। आज मैंने आपको सिलिंड्रिकल ग्राइंडर पर प्रशिक्षण प्रदान किया है। आशा करते हैं यह प्रशिक्षण भविष्य में मददगार होगा। धन्यवाद।